इफ़ यू आर एन एलर्जिक पर्सन, दैट इज़ आपको दमा या सर्दी की एलर्जीज़ होती रहती हैं, तो आपने अगर एयर प्यूरीफायर ख़रीदना है तो ऑल्सो बाय इट अलॉन्ग विद अ अटैचमेंट ऑफ डीह्यूमिडिफायर विच कीप्स योर ह्यूमिडिटी इन 50 to 60% ऑफ द रेंज। क्योंकि ह्यूमिडिटी कंट्रोल रहेगी तो इंडोर एलर्जेंस जो है वो कम ग्रो होंगे। उनको भी ह्यूमिड एनवायरनमेंट चाहिए ग्रो करने के लिए, तो हम वो एनवायरनमेंट ही नहीं देंगे तो हमारा एलर्जेंस ही कम लेवल होगा, तो हमारे एलर्जीज बढ़ेंगे नहीं ऑटोमेटिकली, इजंट इट?